आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके Realme फ़ोन में नोटिफिकेशन आने पर साउंड नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आता है, तो अपने फ़ोन में Realme फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग में नीचे आइए, नीचे ये साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए। साउंड एंड वाइब्रेशन में आएंगे तो यहाँ पे अब ये DND आएगा, डू नॉट डिस्टर्ब मोड आएगा, तो ये DND पे क्लिक करिए। अब ऊपर ये DND डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन है, तो ये बटन पे क्लिक करिए और इससे ऑफ करिए। यहाँ पे बैक आइए, नीचे आइए, मीडिया वॉल्यूम आएगा, रिंगटोन आएगा, नीचे इसके नोटिफिकेशंस आएगा। तो अगर आपका ये नोटिफिकेशन वॉल्यूम म्यूट है तो इससे आगे करिए, इस तरीके से आगे करके फुल करिए और नीचे आइए, रिंगटोन आएगा, रिंगटोन के नीचे नोटिफिकेशन टोन आएगा, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे नीचे आइए, नीचे अगर आपके फ़ोन में अलर्ट टोन्स में नन सेलेक्ट है, कोई रिंगटोन सेट नहीं है, तो एक रिंगटोन सेट करिए। तो इनमें से किसी एक रिंगटोन पे क्लिक करिए। हमने ये वाले रिंगटोन पे क्लिक किया, तो अब ये नोटिफिकेशन के लिए रिंगटोन सेट हो गया है। तो रिंगटोन लगाने के बाद बैक आइए और अब चेक करिए आपके Realme फ़ोन में नोटिफिकेशन आने पर साउंड आ रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।